Shyam, please pick up the phone. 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 गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो अच्छा नहीं लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा। अब देखो, अगर आपको ये रिंगटोन पसंद है, आप भी ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसे भी ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। देखो, इसका जो फ़ायदा रहता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाता है, यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊं तो आप तो पता चल जाता है कि हाँ भाई वीडियो आ चुका है।